वेलकम बैक फ्रेंड्स। आज की वीडियो इलेक्ट्रिकल सर्किट जोन में रेफ्रिजरेटर और फ्रिज के ऊपर है। आपके घर में कोई फ्रिज है चाहे फ्रीजर है, आप उसके साथ स्टेबलाइजर लगाते हैं। आपको पता है जो आपने स्टेबलाइजर लगाया है क्या वो एक्यूरेसी के लिहाज से ठीक है, क्या उसकी जो रेंज है जो आपने स्टेबलाइजर सेलेक्ट किया हुआ है क्या वो प्रॉपर वर्क कर रहा है, क्या वो आपके वोल्टेज को कम ज़्यादा या उसको ज़्यादा होने की सूरत में या कम होने की सूरत में कंट्रोल कर रहा है। क्या स्टेबलाइजर आपने जो रेटिंग है, आपकी फ्रिज स्मॉल है, मीडियम है, लार्ज है, इन्वर्टर है, नॉन इन्वर्टर फ्रिज है, उसके लिए जो आपने सेलेक्ट किया हुआ है स्टेबलाइजर वो प्रॉपर रेंज का, प्रॉपर एक्यूरेसी का है। वीडियो को लास्ट तक देखें, आपके लिए एज ए नॉलेज होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं स्टेबलाइजर एक्सप्लेन करूंगा, इसको कैसे लीटर के लिहाज से, आप रेंज के लिहाज से लगा सकते हैं। इसके अलावा इसका एक न्यूमेरिकल के जरिए एक्सप्लेन करूंगा और लास्ट पे इसके फायदे और इसका जो है जब खरीदने जाएं तो आपको कौन कौन सी चीज़ें आपके जहन में होनी चाहिए ये एक्सप्लेन करूंगा ताकि आपके नॉलेज में इजाफा हो। डियर फ्रेंड, जैसा कि वीडियो में एक्सप्लेन किया, आज का जो क्लिप है मेरा वो है स्टेबलाइजर के ऊपर। फ्रिज के ऊपर हम स्टेबलाइजर अक्सर देखते हैं अपने घरों में। इसका मकसद क्या होता है, क्यों लगाया जाता है और इसका इंतखाब कैसे किया जाएगा, कितने लीटर की फ्रिज के लिए हमें कौन सा स्टेबलाइजर इस्तेमाल करना चाहिए, ये आपको हाउ नो दूंगा। एक न्यूमेरिकल की मदद से एक स्टेबलाइजर की वैल्यू कैसे निकाली जा सकती है वो आपको एक्सप्लेन करूंगा। आप उस हिसाब से आप अपने घर का स्टेबलाइजर सेलेक्ट कर सकते हैं जो आपकी फ्रिज के ऊपर अक्सर आप देखते हैं घरों में, चाहे वो इन्वर्टर है चाहे नॉन इन्वर्टर के ऊपर हम इस तरह का स्टेबलाइजर लगा हुआ देखते हैं। या मुख्तलिफ कंपनियों के स्टेबलाइजर होते हैं, ये आपको एक्सप्लेन करूंगा। ये वीडियो आपके लिए एज ए इंटरेस्टिंग है। फर्स्ट ऑफ ऑल स्टेबलाइजर क्या होता है, स्टेबलाइजर की डेफिनेशन क्या होगी। स्टेबलाइजर फ्रिज के कम या ज़्यादा वोल्टेज को कंट्रोल करना स्टेबलाइजर का काम होता है। इसके अंदर क्या होता है, ये स्टेबलाइजर हमारे वोल्टेज अगर ज़्यादा हो जाए कम हो जाए, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना इस स्टेबलाइजर का काम होता है। अगर कम वोल्टेज है उसको मेंटेन करना, अगर ज़्यादा वोल्टेज है उसको रिकवर करके आपकी फ्रिज को और कंप्रेसर को सेव करना स्टेबलाइजर का काम होता है। ये स्टेबलाइजर की डेफिनेशन हो जाती है। और स्टेबलाइजर को सिलेक्शन कैसे की जाएगी, आप कैसे इंतखाब करेंगे किसी भी फ्रिज के लिए स्टेबलाइजर, चाहे आप केवीए में ले रहे हैं या एवीए में ले रहे हैं, तो आपका इंतखाब करना इस चीज़ का क्लियर करना है कि आपकी फ्रिज भी सेव रहे और आपका कंप्रेसर भी सेव रहे। उस लिहाज से आपने ये स्टेबलाइजर सेलेक्ट करना है। फर्स्ट नंबर पर आता है, अगर आपकी फ्रिज अब आपने लेते हैं तो आपसे पूछे हमारी फ्रिज कितने लीटर की है। अगर आपकी फ्रिजों में जब भी स्टेबलाइजर लेकर जाता है तो वो लीटर के लिहाज से देखा जाता है कि ये 100 से 300 लीटर की है। ये छोटे साइज की फ्रिज है, उसके लिए आपको स्टेबलाइजर की जो रेंज चाहिए 0.5 से लेकर 1 केवीए तक आप स्टेबलाइजर इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसके अंदर सिंगल डोर भी हो सकता है और 2 डोर वाली फ्रिज भी आप इस्तेमाल में लेके आ सकते हैं। जो सबसे छोटी साइज की जो फ्रिज होती है उसके लिए ये 0.5 से लेकर 1 केवीए का स्टेबलाइजर बेहतरीन तस्वर किया जाता है, बेहतरीन रिस्पॉन्स आता है। इसके बाद आ जाता है दरमियाने साइज वाली। ये फ्रिज मेरी दरमियाने साइज वाली है और इसके अंदर जो हम स्टेबलाइजर इस्तेमाल करेंगे, इसके जो लीटर के लिहाज से देखा जाए 300 से लेकर 600 तक लीटर की जो फ्रिज है, मीडियम साइज की फ्रिज होती है, इसके लिए जो स्टेबलाइजर तस्वर किया जाता है, अच्छा तस्वर किया जाता है, वो होता है 1.0 से लेकर 1 केवीए से लेकर 1.5 केवीए का हमें स्टेबलाइजर इस्तेमाल करना चाहिए। मतलब कि 1 केवीए से लेकर 1.5 केवीए का स्टेबलाइजर हमें इस्तेमाल करना चाहिए मीडियम साइज की फ्रिज, जिसका जो लीटर के लिहाज से देखा जाए 300 से 600 की जो लीटर में फ्रिज पाई जाती है, उसके लिए हमें 1 केवीए से लेकर आपको 1.5 केवीए का हमें स्टेबलाइजर इस्तेमाल करना चाहिए। इसके बाद आ जाता है हमारे पास बड़ी साइज की लार्ज फ्रिज आ जाती है, उसमें 600 से ऊपर जितनी भी फ्रिज हैं उसके लिए हमें जो स्टेबलाइजर इस्तेमाल किया जाता है वो बेहतरीन जो होता है, आइडियल कहा जाता है, वो होता है 2 केवीए का स्टेबलाइजर इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आपकी फ्रिज लार्ज है, चाहे वो इन्वर्टर है चाहे नॉन इन्वर्टर फ्रिज है, आपको उसके लिए जो इन्वर्टर के लिए आपको जो स्टेबलाइजर चाहिए होगा वो आपको 2 केवीए का इस्तेमाल करना चाहिए, जो लार्ज फ्रिजों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद आ जाता है इसका इंतखाब कैसे किया जाता है।
जब भी आप फ्रिज लें, फ्रिज के बैक साइड के ऊपर आप देखें उस पर वाट लिखे होंगे, उसके ऊपर वाट मेंशन किए होंगे। ये आपको मैं शो करवाता हूँ। ये देखें, फ्रिज की बैक साइड पर जाएंगे, ये लिखा होगा, ये डोनस कंपनी की है, ये सीरीज नंबर आ जाता है। ये आपके जो वोल्टेज हैं 220 से 440 तक 50 हर्ट्ज आ जाता है। इसका जो नॉर्मल वाट है 134 वाट की ये हमारी फ्रिज है। ये 24, ये हमारे जितनी भी फ्रिज होती हैं वो ज़्यादातर जो मीडियम साइज़ की होती हैं वो 134 वाट की फ्रिज होती हैं। ये लिखा हुआ है, मेंशन किया हुआ है। आपने इसकी तरफ से आपने देखना है कि इतने वाट की ये फ्रिज है। आपने एक न्यूमेरिकल आप जहन में रखें कि मैंने यहाँ पर पुट कर दिया ताकि मेरी वीडियो शार्ट से शार्ट हो सके। KVA इक्वल टू वाट मल्टीप्लाई 0.8। 0.8 क्या है, ये पावर फैक्टर आ जाता है, डिवाइड बाई 1000 आ जाएगा। आपने इसके अंदर वैल्यू पुट करनी है जो आपने यहाँ वैल्यू देखी है 134 वाट। ये आपने देखी है डोनस की फ्रिज की बैक साइड पर लिखी हुई है। आपने यहाँ से वाट निकाल लें, ये आपने यहाँ पर वाट आ जाएंगे, वहाँ 134 वाट आ जाएगी, मल्टीप्लाई 0.8 डिवाइड बाय 1000 आ जाएगा। तो हमारा जो आंसर आएगा 0.107। मतलब है इस फ्रिज के लिए हमें 0.5 से लेकर 1 KVA का हमें जो है स्टेबलाइजर इस्तेमाल करना चाहिए। ये आपने लाजमी अपनी फ्रिज की बैक साइड पर ये वैल्यू लिखी होती है, आपने यहाँ से स्टडी करना है, तब आपने इंतखाब करना है। इस फार्मूले के अंदर पुट करेंगे और इसके अंदर वैल्यू पुट करके आप अपने घर का जो स्टेबलाइजर है एक्यूरेट लिहाज का आपने स्टेबलाइजर इस्तेमाल करना है ताकि आपकी प्रॉब्लम कम से कम आए, आपका कंप्रेसर सेव रहे, आपकी फ्रिज सेव रहे। इसके अलावा जिन बातों का आपको ख्याल रखना चाहिए स्टेबलाइजर लगाते वक्त वो आपसे शेयर करता हूँ। फर्स्ट नंबर स्टेबलाइजर के वोल्टेज रेंज देखें। आपने यहाँ से देख रहे हैं वोल्टेज रेंज क्या है, इन वोल्टेज जो है ये आप देखें, आउट वोल्टेज देखें कहाँ तक ये जा सकते हैं, ये स्टडी करें। ये आपके होने चाहिए 140 से लेकर 270 तक ये रेंज इसकी होनी चाहिए ताकि वोल्टेज उतराव चढ़ाव हो तो ये इजीली इसको आपको सेव कर सके। ये स्टेबलाइजर का काम होता है। इसके बाद हर फ्रिज के साथ जो स्टार्टिंग जितनी भी फ्रिज होती हैं स्टार्टअप में ज़्यादा करंट लेती हैं, इसलिए स्टेबलाइजर की सलाहियत उससे थोड़ी ज़्यादा रखनी चाहिए। थोड़ी ज़्यादा होगी तो हमारा स्टेबलाइजर जो है अच्छा वर्क करेगा। जैसे कि इस फ्रिज का 134 वाट की है तो हमने स्टेबलाइजर 0.5 से लेकर 1 KVA का लगाएंगे तो ये इसकी रेटिंग थोड़ी ज़्यादा रखेंगे ताकि अगर कोई भी कमी ज़्यादा पेशी हो तो हमारा स्टेबलाइजर सही तरह काम कर सके। इसके अलावा आ जाता है अगर हमारी फ्रिज इन्वर्टर टाइप की है तो आप उसके अंदर वोल्टेज फ्लक्चुएशन बर्दाश्त करने की सलाहियत होती है, लेकिन इसके लिए अच्छा सा कोई स्टेबलाइजर इस्तेमाल करें। ये भी एक आपको पॉइंट है। आपके घर में अगर इन्वर्टर फ्रिज है या नॉन इन्वर्टर फ्रिज है, दोनों के लिए आप स्टेबलाइजर जो है अच्छा कंपनी का इस्तेमाल करें। ये आपके चीज़ ज़हन में होनी चाहिए ताकि उसका रिस्पॉन्स अच्छे से अच्छा आए। अगर आपके इलाके में वोल्टेज बहुत ज़्यादा जो है कम ज़्यादा हो रहे हैं तो आपने वहाँ पर 1.5 से लेकर जो है 2 जो KVA का आपने इंतखाब करना है स्टेबलाइजर जिसमें वोल्टेज ज़्यादा मिसिंग कर रहे हो। अगर आपके इलाके में वोल्टेज बहुत ज़्यादा मिसिंग करते हैं तो आप कोशिश करें 1.5 से 2 KVA का स्टेबलाइजर इस्तेमाल करें ताकि इसका रिस्पॉन्स अच्छा आए, इसका वर्क अच्छा आए। अगर आपके पास इन्वर्टर फ्रिज है तो आप कोशिश करें 1 KVA से ऊपर वाला स्टेबलाइजर इस्तेमाल करें। अगर आपके पास इन्वर्टर फ्रिज है तो कोशिश करें आपके कितने भी घर में इन्वर्टर फ्रिज इस्तेमाल हो रही है, इन्वर्टर कोई चीज़ इस्तेमाल हो रही है सेविंग के लिए, आप वहाँ 1 KVA का स्टेबलाइजर इस्तेमाल करें। आपकी चीज़ों की सेफ्टी भी होगी। इन्वर्टर फ्रिजों के अंदर वोल्टेज फ्लक्चुएशन बर्दाश्त करने के लिए कंट्रोल सर्किट बना होता है, लेकिन फिर भी आप एहतियातन के तौर पर आप ये चीज़ आप साथ लाजमी लगाएंगे। जब भी आप स्टेबलाइजर खरीदने जाएं आपको किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए ताकि आपके नॉलेज में इजाफा हो। फर्स्ट ऑफ ऑल वोल्टेज रेंज को कम से कम जो है 140 से लेकर जो है 270 तक होनी चाहिए। और इसके अलावा ऑटोमेटिक जो है कट ऑफ वाला सिस्टम होना चाहिए। और हमेशा थोड़ी ज़्यादा साइज़ का आप लें। आप जितने भी आप स्टेबलाइजर लेंगे थोड़ा ज़्यादा साइज़ का आप स्टेबलाइजर लेंगे, इससे क्या होगा आपके जो स्टेबलाइजर का रिस्पॉन्स अच्छे से अच्छा आएगा। अच्छे ब्रांड का स्टेबलाइजर इस्तेमाल करें, इससे क्या होगा आपका रिस्पॉन्स जो आपने वाट्स सेलेक्ट किए होंगे उसके मुताबिक ये सही वर्क करेगा। इन्वर्टर फ्रिज के लिए भी आप स्टेबलाइजर बहुत फ़ायदेमंद होता है। आपने इन्वर्टर फ्रिज भी इस्तेमाल करें, उसके लिए भी आप स्टेबलाइजर इस्तेमाल करें क्योंकि कभी कभार ऐसा होता है कि हमारा कंट्रोल सर्किट जो इन्वर्टर फ्रिज होती है या नॉन इन्वर्टर फ्रिज होती है उसके अंदर सही तरह काम ना करे। उस सूरत में ये स्टेबलाइजर आपके कंप्रेसर को सेव करे। इसका मकसद लगाने का यही होता है कि आपके
कंप्रेसर को और आपके फ्रिज के जो है पार्ट्स को सेव करना, वोल्टेज के लिहाज से, इलेक्ट्रिक के लिहाज से कंट्रोल करना स्टेबलाइजर का काम होता है। मेरी आज की जो वीडियो थी स्टेबलाइजर के ऊपर थी। स्टेबलाइजर का साइज़ कैसे निकालते हैं ये मैंने एक्सप्लेन किया। स्टेबलाइजर को कैसे आप कैलकुलेट करके निकालते हैं ये एक्सप्लेन किया। कितने साइज़ के लिहाज से आप फ्रिज के स्टेबलाइजर का इंतखाब करते हैं ये एक्सप्लेन किया, ताकि आपके नॉलेज में इजाफा हो, ताकि आप फ्यूचर में अगर स्टेबलाइजर लेने जाएं जो है सिंगल स्मॉल जो फ्रिज उसके लिए साइज़ का और होता है, मीडियम के लिए और होता है, लार्ज के लिए और होता है। ये नहीं कि हर स्टेबलाइजर एक जैसा नहीं होता। आपने रेटिंग, आपने इस फार्मूले की मदद से आपने उसका वैल्यू निकाल लेनी है। फ्रिज की बैक साइड पर इसकी रेटिंग लिखी होगी वाट में, आपने ये पावर फैक्टर आएगा, डिवाइड बाय 1000 करेंगे तो आपकी जो वाट में वैल्यू होगी जब निकलेगा तो ये आएगा। आपने यहीं से समझ लेना है कि हमारी फ्रिज स्मॉल है तो ये 0.1 आ रहा था, हमें 0.5 से लेकर 1 kVA के रेंज के अंदर अंदर हमें जो है स्टेबलाइजर इस्तेमाल करना चाहिए। मेरी वीडियो को इसी तरह लाइक कीजिए, मेरी वीडियो को इसी तरह वॉच कीजिए। मैं इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो आपसे शेयर करता रहता हूँ ताकि आपके नॉलेज में इजाफा हो। थैंक यू।